him, and I've really like laughed. Jo cheez aap zindagi se uthakar, real life, chahe wo aapke boss ho, jiski ek bahut irritating habit ho, aur aapne wo bade precision ke saath copy kar liya, it'll be very funny. But jab hum situations create karte hain, so you asking me what kind of genre? That's the kind of genre I like, situational comedy. I like comedy which is one-on-one. That's why in Comedy Superstar, when you see the stand-up portion of the show, you'll be blown away. Because ek performer stage pe khade hokar 6 minute baat kar raha hai, without a script or a prompter or anything. Aur hum janboojh ke beech mein tok rahe hain, baat karne ki koshish kar rahe hain performer se. Ki dekhe wo, does he get thrown off? Bhool jaye apna script. But no. They came back with a repartee. And that repartee was even better than the script they were doing. So that to me is great comedy. It's situational, it's timing, and it's having the freedom and the confidence to express yourself. Very Mr. Beans, very Charlie Chaplin, very with it. Hope that answers your question. Well, me? Ugh. Do I watch comedy shows? Sir? Do I watch comedy shows? No, sir. Sir, no, sir. No, I didn't watch this one, sir. I'm going to start watching it on the 22nd. Before that, we were involved in shooting it. No, I watch a lot of English series, which are, well, comedy by nature of, again, being situational. But no, no particular show, Sandeep. Yeah, hi. You have any particular show? Oh, I'll be smart one. Tariq Mehta. Tariq Mehta. Tariq Mehta. Sony, sir. See, this is what comedy is all about. Well, hi, this is Zuhaib. Firstly, I will just congratulate whole of the Sub TV team for coming up with such a great family-oriented this comedy show, and really a great combination of mind, soul and body. So yeah, my question is to you, all of the judges. Since you all are the number one entertainers of the industry, you have been and you all are. So, which is the easier and tougher part of the thing? Is it judging or performing in front of the audience? Like, देखिए दुनिया में कुछ भी आप करें, कोई चीज आसान नहीं होती. चाहे आप वो जज करें, चाहे आप चैनल चलाएं, चाहे आप प्रोडक्शन हाउस चलाएं, चाहे आप परफॉर्म करें, हर चीज अपनी मुश्किलात के साथ आती है और वो एक विधा होती है जो आपको सीखनी पड़ती है. तो ये कह दें कि जज क्या करते हैं, या कुर्सी बैठते हैं, तालियां बजाते हैं, चले जाते हैं, ये नहीं है. क्योंकि जज की एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्योंकि उनके जरिए बहुत सारी बातें जो आप कहते हैं वो समाज को, समाज तक पहुँचती हैं और देश तक पहुँचती हैं. इसलिए जजमेंट जो है, या जो रहता है, जो अपनी कुर्सी पर बैठा रहता है, वो एक बहुत बारीक काम है और बहुत महीन काम है, जिसे बहुत एहतियात से और बहुत सोच समझ के करना पड़ता है. वो उतना ही मुश्किल है, लेकिन जब आप परफॉर्म करने जाते हैं तो वो भी सडनली बहुत मुश्किल लगता है, कठिन लगता है. इतने सारे लोग बैठे हैं और आप एक मकसद से आएंगे, उनको हंसाना है, रुलाना वगैरह जो भी करना है, तो उसकी विधा जब आपको जब तक नहीं आती आप कर नहीं पाएंगे. कुछ लोग कहते हैं, हमेशा ये सवाल पूछा जाता है कि फिल्म मुश्किल है या मंच मुश्किल है या टेलीविजन मुश्किल है. हर की अपनी एक एक लिमिटेशंस है, हर की अपनी एक आज़ादी है. तो काम कोई भी सरल नहीं है, उस काम को सीखना पड़ता है और हर काम सीखने के लिए उसका रियाज करना बहुत जरूरी है. ओके लेडीज एंड जेंटलमैन, द फोटो ऑप्स विल नाउ स्टार्ट. मे आई रिक्वेस्ट द सीईओ ऑफ आवर नेटवर्क मिस्टर सिंह टू जॉइन अस ऑन द स्टेज. And sir, he has a question. Just a second. Just, sir. Yes. You have a mic? Bahut shukriya. I think they wanted one mic there, no? Okay, post the photo ops, the electronic channels can then speak to the judges on the stage. Mere gaana like best aa gaya.
सुष्मिता जी सामने देखिए, सुनो सुष्मिता जी सुनो, सबके साथ काम करके एंड आई वुड से वन ऑफ माय मोस्ट मेमोरेबल एक्सपीरियंस एवर। सोनू जी शेखर जी, मेरा दोनों से मेरे सवाल है, शो का दोनों मिलने का बहुत अच्छा लगा, लेकिन आपसे सवाल है कि जो शो का टाइमिंग है 10 PM सैटरडे संडे, अगर देखा जाए तो ये प्राइम टाइम पे एक और बहुत ही फेमस शो आता है कॉमेडी नेटवर्क पर, कुछ क्लास का भी कुछ फर्क पड़ेगा वो नहीं उनसे अबाउट बोलते हैं कि जैसे दो बड़ी फिल्में अगर अच्छी हों और एक ही दिन रिलीज़ हो तो दोनों सुपर हिट होती हैं, तो इट्स नाइस। मैं कहता हूँ और बहुत सारे शोज़ आएँ और ऐसी प्राइम टाइम्स पे हैं, सब चैनल्स पे हैं, और जो अच्छा होगा सब लोग देखेंगे। हर शो का अपना एक मिजाज होता है या और जो मिजाज आपको पसंद है वो शो आप देख लेंगे, तो कुछ लोग ये शो पसंद करें, कुछ लोग कुछ दोनों कुछ आधा ये देख लें तो ज़्यादा वो सोनू पहले इतने लंबे हैं, फिर मुझे कहते हैं और नीचे आ जाओ, नहीं मैं यहाँ से बात करूँ आपकी आवाज नहीं आएगी नहीं नहीं किसी खास शो के लिए नहीं कहा था, एक जनरल जो माहौल बना हुआ है उसमें ये देखने को मिल रहा है कि उसमें अश्लीलता बहुत आ गई, हंसी के होड़ में बहुत लोग कुछ भी करने के लिए तैयार हैं, उसकी तरफ मेरा इशारा था, किसी व्यक्ति विशेष या किसी खास शो पे नहीं, एक जनरल माहौल ऐसा बन गया क्योंकि नहीं होना चाहिए। आप क्या कहना चाहेंगे, देखिए गंदी जबान और औरों की मजाक उड़ाकर किसी को हंसाना बहुत आसान है और उसके लिए टैलेंट की ज़रूरत नहीं होती, रास्ते पे कोई भी कर सकता है, और ज़्यादातर लोगों को हम ऐसे बदमाश और बदतमीज़ कहते हैं, पर टीवी पर आकर एक इतने बड़े ऑडियंस के सामने एक पूरे परिवार की सेंसिबिलिटी को इस तरह से बेइज्जत करना बिल्कुल गलत बात है, इसमें कोई टैलेंट वाली बात है ही नहीं। तो इस शो पर
हम तीनों को ये कहा गया था कि एक एक शब्द पर ध्यान दिया जाएगा, कि एक शब्द के अगर दो मायने हो वो शब्द भी इस्तेमाल नहीं होगा। और बड़े गर्व के साथ आपको ये बताने में खुशी हो रही है कि इस पूरे शो में आपको वो सफाई, वो ईमानदारी, वो मेहनत दिखेगी जो एक स्क्रिप्ट लेवल पर और एक परफॉर्मेंस लेवल पर एक इंसान को बांध कर आज़ाद कर देती है। सो बहुत इज्जत है, आई फील ट्रेमेंडस रिस्पेक्ट फॉर दिस शो, बिकॉज आप छोटे से छोटे बच्चे को लेकर बड़े से बड़े बुजुर्ग के साथ बैठकर ये शो देख सकते हैं। मैं बिल्कुल अग्री करूँगा। यू नो, जब हम लोग शोज़ देखते हैं, खासकर जब पूरा परिवार एक साथ देखता है, तो बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस आती हैं जहाँ आपको थोड़ा सा कंफर्ट लेवल में तकलीफ होती है। यू नो, कुछ ऐसे जोक्स होते हैं या कुछ ऐसे लाइंस क्रॉस की जाती हैं, लेकिन वी फील प्राउड कि हम एक ऐसे शो का हिस्सा हैं जो यू नो, आप पूरा परिवार एक साथ बैठेगा और आपको कभी भी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि कुछ ऐसी चीज़ बोली